अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। यकीनन आप खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। मैं आपका अपना मूसा खान भाई। देखें, ये है कार्बिक सिरप। कार्बिक सिरप 5% सिरप फॉर एडल्ट्स। ये सिरप मैंने इस्तेमाल किया है मेरे मशवरे पे। जिनको गला ख़राब है, खांसी है, बुखार है, वो इस सिरप को लाजमी इस्तेमाल करे। अल्लाह पाक शिफा देगा इंशाल्लाह। ये सिरप आपको 200-250 तक का मिल जाता है। मुझे 250 तक का मिला है। तो आपने इस कार्बिक सिरप को ज़रूर इस्तेमाल करना है। खांसी का सिरप।